लेकिन आज ये सरकारी बुलडोजर चलेगा मतलब चलेगा। चला रे। एगो फोन लगाएगा। फोन? हाँ, इसके पास फोन भी है, 3 लाइन भी है। हाँ? इनके ढाबे में जितने रहते हैं ना, वो हमारे 5 स्टार से फोन लगाते हैं। अबे तेरी तो। अरे छोड़ो इसे, वो मेरा गला दबा दिया। हेलो, हम मंत्री कालू प्रसाद बोल रहे हैं। कौन कालू? हाँ मौसा जी,